our chapter is coordination compound. Now we have discussed what is the ligand. Again I am telling you, what is the ligand? Ligand is the atom, molecule or ion which donate the lone pair to central metal ion to form coordinate bond is known as ligand. Next one is the on the basis of donor atom. On the basis of donor atom, ligands can be classified into the following category. So what is the ligand? Ligand is, what is the ligand? Ligand, atom, molecule or ion which donate the lone pair to central metal ion is known as ligand. Next one is the on the basis of donor atom. How many donor atoms are there? They are classified. Next one is classification. Classification on the basis of donor atom and it is known as denticity. On the basis of donor atom, it is known as denticity. How many donor atom is there, not the lone pair, how many donor atom? It is classified into four category. Mainly there is the four categories there. First is monodentate. Second is di. Some books write the bi. So didentate. Next one is the polydentate, and there is another category that is known as amphidentate. So these are the classification and we will discuss one by one. So firstly, monodentate. What do you mean by the mono? Mono means one. Those ligands which donate how many lone pair? Mono means one, which donate one lone pair to central metal ion. Kisko donate karenge? Central metal ion ko. It means ligands, they donate the lone pair. Ligand kya kar rahe hain? Lone pair donate kar rahe hain. So they behave as an Lewis base. किसकी तरह behave करते हैं ligand? Lewis base की तरह. They behave as an Lewis base because according to Lewis, electron donors are base and electron acceptor are acid. It means ligands are base, Lewis base, and central metal ion जो होता है it is Lewis acid. So what is the monodentate? यानी कि those ligands which have one donor atom or which donate one lone pair, and it is three types. Again, it is three types. It may be negative. All negative charge ion. जितने भी आपको negative charge याद आ रहे हैं, वो लिख सकते हो. Negative means आपका Cl negative, Br negative, I negative, OH negative, OH, Cl, Br, I, OH, F negative, any other you know, you can write in the negative, okay. Second one is positive. There is only one ligand, hydrazinium. What is the name? NS2, NH3 positive. Here is one lone pair. It is known as NS2 is known as hydrazine. ओके, इफ पॉजिटिव चार्ज इज देयर, अगर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है तो IUM वर्ड एट लिस्ट में आ जाता है. तो व्हाट इज द नेम? हाइड्रेजिनियम. ओके, एंड नेक्स्ट वन इज द न्यूट्रल.
न्यूट्रल लिगेंड, न्यूट्रल लिगेंड में जो भी न्यूट्रल हो, सपोज वाटर, इट हैज टू लोन पेयर बट इट डोनेट वन. ध्यान रखना है कि दो लोन पेयर्स होते हैं लेकिन एक ही डोनेट करता है. ओके, डोनर एटम एक ही है ऑक्सीजन. नेक्स्ट वन, एट द बिलो ऑफ ऑक्सीजन के नीचे आपको क्या होता है, H2S होता है. ठीक है, नेक्स्ट वन इज द अमोनिया. यहां से रिप्लेस द वन हाइड्रोजन बाय वन एल्काइल ग्रुप, R NH2 बन गया. एक और आप रिप्लेस कर दीजिए, R2NH बन गया. ओके, PH3 इज ऑल्सो देयर. तो दीज आर द सर्टेन एग्जाम्पल ऑफ मोनोडेंटेट. ओके, तो व्हाट इज द मोनोडेंटेट, दोज लिगेंड्स विच हैव वन डोनर एटम और विच डोनेट वन लोन पेयर. नेक्स्ट वन इज बाईडेंटेट और डाईडेंटेट. क्लियर हो गया, तो वन डो लोन पेयर, दीज आर थ्री ऑल नेगेटिव. जितने भी नेगेटिव है यू कैन राइट द एग्जाम्पल. पॉजिटिव में हाइड्रोजीनियम. नेक्स्ट वन इज द न्यूट्रल लिगेंड में वाटर, H2S. यू कैन ऑल्सो राइट ROH also. देखो यहाँ पे आपका क्या है, वाटर H2O है, तो वन हाइड्रोजन इज रिप्लेस्ड बाय R. एक H को आप रिप्लेस कर दीजिए किसके द्वारा, R के द्वारा. यू कैन ऑल्सो, दिस हाइड्रोजन कैन बी रिप्लेस बाय अनदर एल्काइल ग्रुप, तो क्या बन जाएगा, ईथर इज ऑल्सो देयर. सो दीज आर द सर्टेन एग्जाम्पल ऑफ मोनोडेंटेट. नाउ आवर नेक्स्ट दैट इज बाईडेंटेट. नेक्स्ट वन इज बाईडेंटेट. नाउ व्हाट इज द बाईडेंटेट, व्हाट इज बाईडेंटेट, डेंटेट मीन्स डोनर एटम, बाई और डाई, डाई मीन्स विच हैव टू डोनर एटम्स. हाउ मेनी डोनर एटम्स, टू डोनर एटम्स. दीज आर देयर इज अ थ्री एग्जाम्पल इज देयर डाईडेंटेट. डाईडेंटेट यानी कि दोज लिगेंड्स, दोज लिगेंड्स विच हैव टू डोनर एटम्स, जिसके अंदर कितने डोनर एटम्स हो, दो डोनर एटम हो, और विच डोनेट टू लोन पेयर. कितने लोन पेयर डोनेट करेंगे, टू लोन पेयर. इट मीन्स दे फॉर्म्स हाउ मेनी बॉन्ड, टू बॉन्ड. दे फॉर्म्स द टू बॉन्ड इज देयर. देयर इज अ थ्री एग्जाम्पल इज देयर. फर्स्ट इज इन, इट इज द शॉर्ट फॉर्म. क्या है ये आपका शॉर्ट फॉर्म है. व्हाट इज इन इथाइलीन, इथाइलीन डाई अमीन. व्हाट इज द नेम, इथाइलीन डाई अमीन. देखिए CH4, व्हाट इज द नेम ऑफ CH4, CH4 का क्या नाम है IUPAC, व्हाट इज द नेम, नेम इज मिथेन. होता है मिथेन, ANE मिथेन. इफ वी रिमूव वन हाइड्रोजन, अगर आपने क्या रिमूव किया, इससे एक हाइड्रोजन रिमूव कर दिया, तो ANE एट द प्लेस ऑफ ANE देयर विल बी YL. तो ANE की जगह पे क्या आ जाता है, YL. तो हमारा क्या बना, CH3. एक H मैंने कम कर दिया तो CH3 बना, तो इसका नाम क्या हो गया, मिथाइल. क्या नाम हुआ, मिथाइल. अगर आपने एक और H कम कर दिया, तो एक और H लेस किया, तो क्या बना, मिथाइलीन. क्या नेम हो जाता है इसका, मिथाइलीन बोलते हैं. वैसे ही हमारे पास क्या है, इथाइलीन. मैथ का मीनिंग वन कार्बन, एथ का मीनिंग हाउ मेनी कार्बन, टू कार्बन. तो इथाइलीन, इथाइलीन क्या हुआ, CH2, ये इथाइलीन हो गया हमारा. डाई, डाई का मतलब टू. अमीन, अमीन का मीन NH2. अमीन का मीनिंग क्या हुआ, NH2. तो एक लोन पेयर ये देगा, एक लोन पेयर ये देगा. सो इट इज बाईडेंटेट, शॉर्ट फॉर्म दैट इज EN. शॉर्ट फॉर्म इन द जनरली इन द एग्जाम देयर विल बी नो रिटन ऑफ इथाइलीन डाई अमीन. दे राइट्स EN. तो यू हैव टू आइडेंटिफाई दैट व्हाट इज इन. इन मीन्स आपका इथाइलीन डाई अमीन. एंड इट इज ऑल्सो IUPAC नेम. सम बुक्स ऑल्सो राइट इथेन. ये इथेन, ये आपका देखिए, ये 1, 2 इथेन. व्हाट इज द IUPAC नेम, इथेन 1, 2 डाई अमीन. डाई अमीन इट इज ऑल्सो रिटन. ओके, तो व्हाट इज इथाइलीन डाई अमीन भी लिख सकते हैं, ये भी लिख सकते हैं, इथेन 1, 2 डाई अमीन. वी कैन ऑल्सो राइट लाइक दिस वन. तो दिस इज द फर्स्ट एग्जाम्पल दैट इज बाईडेंटेट. क्या है, इन इथाइलीन डाई अमीन. ओके,
second one is oxalate. Second one is oxalato. It is formed by oxalic acid. Oxalic acid, क्या होता है oxalic acid? Oxalic acid ये होता है COOH. It is oxalic acid. क्या है ये? Oxalic acid. If we remove the hydrogen, H plus आपने रिमूव कर दिया तो क्या आएगा यहां पर? नेगेटिव. इट्स बिकम्स ऑक्सलेटो. तो ऑक्सलेटो का फॉर्मूला क्या हो गया? COO नेगेटिव. वन लोन पेयर गिवन बाय दिस वन, अनदर वन इज दिस वन. दिस इज द सेकंड एग्जांपल. एंड दे आल्सो राइट OX इन द शॉर्ट फॉर्म. दे राइट OX. क्या लिखते हैं वो? OX लिखते हैं. ओके, तो इट इज आवर ऑक्सलेटो. द थर्ड एग्जाम्पल इज ग्लाइसिनेट. GLYCINATE. थर्ड एग्जाम्पल इज ग्लाइसिनेट. दिस इज, यू हैव टू रिमेंबर इट. व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ ग्लाइसिनेट? दिस वन CH2COO negative. ओके, इट इज ग्लाइसिनेट. ये आपका क्या है? ग्लाइसिनेट है. ठीक है, तो एक वन इलेक्ट्रॉन इज गिवन बाय दिस वन, वन लोन पेयर इज गिवन बाय दिस वन. सो इट इज बाइडेंटेट. तो देयर इज द थ्री एग्जांपल. फर्स्ट इज एन, सेकंड वन ऑक्सलेट शॉर्ट फॉर्म OX, थर्ड इज ग्लाइसिनेट द शॉर्ट फॉर्म GLY. दे ऑल्सो कैन राइट GLY. आपको GLY लिखा हुआ आएगा. ठीक है, तो यू हैव टू रिमेंबर ऑल दीज थ्री. तो दीज आर द बाइडेंटेट. नेक्स्ट वन इज पॉलीडेंटेट. नाउ व्हाट इज द पॉलीडेंटेट? पॉली मीन्स विच गिव्स मोर देन टू लोन पेयर. ओके, तो इट इज नोन एज पॉलीडेंटेट, और सिंपली वी कैन से पॉलीडेंटेट. पॉली मीन्स दोज लिगेंड्स विच हैव मोर देन टू डोनर एटम. जिससे दो से ज्यादा डोनर एटम्स होते हैं, और विच डोनेट मोर देन टू लोन पेयर. दिस मे बी क्लासिफाइड इन टू अलग अलग. सेम एग्जाम्पल इज देयर, बट लिटिल बिट डिफरेंस इज देयर. इट इज ट्राइडेंटेट, टेट्राडेंटेट, पेंटाडेंटेट एंड लास्ट वन इज हेक्साडेंटेट. Now try means three. Dentate means donor atom. यानी कि विच डोनेट हाउ मेनी लोन पेयर? थ्री लोन पेयर. हाउ मेनी बॉन्ड विल बी फॉर्म्ड? थ्री बॉन्ड विल बी फॉर्म्ड विद सेंट्रल मेटल आयन. एक सिंपल एग्जाम्पल इज देयर, डाइथाइलिन ट्राइअमीन. ओके, डाइथाइलिन, तो राइट डाउन, ये लीजिए, ये मैंने लिखा, दो इथाइलिन लिख दिया, CH2 CH2. ओके, डाइथाइलिन, दो इथाइलिन लिखा, ट्राइअमीन, यानी कि बोथ आर कनेक्टेड विद NH2 ग्रुप. वी हैव टू बैलेंस द वैलेंसी आल्सो. तो वन टू एंड थ्री, इट्स गिव लोन पेयर. It's also gives the lone pair. Clear? You have to remember. Or second example is also आपका amino diacetate. Remember only this one. एक ही याद रखिए इसके अंदर. Next one is triethylene tetraamine. Tetradentate. यानी कि which donate how many lone pair? Tetra means four. Which donates four lone pair, or
विच हैव फोर डोनर एटम, या तो जिसमें चार डोनर एटम, जब चार फोर होंगे तो दे फॉर्म्स हाउ मेनी बॉन्ड, फोर बॉन्ड, दे विल फॉर्म द फोर बॉन्ड एंड ओनली वन एग्जाम्पल, ट्राई इथाइलिन टेट्रामीन, द एग्जाम्पल इज ट्राई इथाइलिन टेट्रा अमीन. तो वट इज द एग्जाम्पल इज ट्राई इथाइलिन टेट्रा अमीन. देखिए ट्राई इथाइलिन टेट्रा अमीन, तो मैं इथाइलिन एक ये बनाया, एक ये इथाइलिन हो गया, फिर आप एनएच से अटैच कर दीजिए, ये दूसरा सेकेंड इथाइलिन इज देयर ट्राई इथाइलिन, फिर आपका एनएच से फिर अटैच कर दीजिए CH2 और टेट्रामीन. तो वन लोन पेयर, टू लोन पेयर, थ्री लोन पेयर और फोर लोन पेयर. तो ट्राई इथाइलिन, वन इथाइलिन, टू इथाइलिन, थ्री इथाइलिन, तो ट्राई इथाइलिन टेट्रा, टेट्रा अमीन, अमीन मीन्स NH2 ग्रुप. तो NH2 एक ही हो गया, जस्ट टू बैलेंस, बैलेंसी मैक्सिमम कितनी होती है नाइट्रोजन की, देर इज थ्री बैलेंसेज देयर. सो वन टू और ये थ्री आपका आ गया, ठीक है. तो ऑन द बेसिस ऑफ इट हाउ मेनी लोन पेयर इट डोनेट, वन टू थ्री एंड फोर, इट्स डोनेट द फोर लोन पेयर, क्लियर. तो यू हैव टू रिमेंबर इट. अनदर एग्जाम्पल इज देयर नाइट्रिलो ट्राई एसिटेट, सेकेंड एग्जाम्पल नाइट्रिलो, नाइट्रिलो ट्राई एसिटेटो, ट्राई एसिटेटो, नाइट्रिलो मीन्स N3 नेगेटिव, नाइट्रिलो किसको बोलते हैं, N3 नेगेटिव को बोलते हैं, ट्राई एसिटेटो, ट्राई एसिटेटो. नाउ व्हाट विल बी द एग्जाम्पल, कैसे करेंगे एसिटेटो, एसिटेटो वर्ड किससे बना हुआ है, इट इज मेड बाय एसिटिक एसिड, किससे मिलके बना हुआ है, एसिटिक एसिड, एसिटेटो, ये आपका एसिटेटो कैसे बना, इट इज मेड बाय एसिटिक एसिड, एसिटिक एसिड का फॉर्मूला क्या है, CH3CWH, तो रिमूव दिस हाइड्रोजन, इसको रिमूव कर दीजिए, यहाँ क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज, सो इट्स बिकम एसिटेटो, ठीक है. ट्राई आपका व्हाट इज द नाइट्रिलो ट्राई एसिटेटो, ओके. तो नाइट्रोजन और बिकॉज वी नो दैट देयर इज द थ्री वैलेंसी, तो रिमूव ऑल दिस बाय द एसिटिक एसिड, एसिटिक एसिड में क्या था, CH3, बिकॉज इट इज फॉर्म द बॉन्ड, तो एक वन एच विल बी लेस, एक एच कम हो जाएगा, COO नेगेटिव, इसमें भी क्या हो जाएगा, CH2COO नेगेटिव, CH2COO नेगेटिव, एक इसके पास लोन पर बच जाएगा, वन इट्स गिव टू थ्री और फोर, तो इट इज ऑल्सो टेट्रा डेंटेड. नेक्स्ट वन अवर इज अवर पेंटा डेंटेड, नेक्स्ट वन इज पेंटा डेंटेड. नाउ व्हाट इज द पेंटा डेंटेड, इथाइलिन डाइअमीन ट्राई एसिटेटो, नेक्स्ट इज द पेंटा डेंटेड, ओके. व्हाट इज द पेंटा डेंटेड, पेंटा डेंटेड मीन्स विच गिव्स हाउ मेनी, विच हैव हाउ मेनी डोनर एटम्स, विच हैव फाइव डोनर एटम्स, कितने डोनर एटम्स, विच हैव फाइव डोनर, डोनर एटम, हाउ मेनी डोनर एटम, फाइव डोनर एटम. ए सिंपल एग्जाम्पल इज गिवन, दैट इज एथिलीन डाई अमीन ट्राई एसिटेटो, इथाइलीन, इथाइलीन डाई अमीन, अमीन ट्राई एसिटेटो, तो इथाइलीन डाइअमीन ट्राई एसिटेटो. देखिए ये EDTA, ये आपका, मैं पहले फर्स्टली वी विल राइट इथाइलीन, इथाइलीन क्या हुआ, CH2CH2 हो गया इथाइलीन. डाइअमीन यानी कि अमीन क्या होता है बेटे, इट इज NH2 ग्रुप होता है ना, अमीन इज NH2 ग्रुप. नेक्स्ट ट्राई एसिटेटो, एसिटेटो ग्रुप्स क्या है, व्हाट इज द एसिटेटो, CH3COO नेगेटिव इज द एसिटेटो, ट्राई, ट्राई मीन्स थ्री, तो ऐसे ग्रुप हाउ मेनी ग्रुप्स आर अटैच देयर, थ्री ग्रुप्स आर देयर. तो वी रिमूव दिस टू हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन को रिप्लेस कर दीजिए बाय द एसिटेट, सो CH2COO नेगेटिव, CH2COO नेगेटिव, वन टू अटैच हो गए और हमें कितने करने हैं, थ्री बनाने, तो ये इसका एक एच यहाँ पे रहेगा
एंड सी एस टू सी ओ ओ नेगेटिव। क्लियर? तो इट्स डोनेट वन लोन पेयर, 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 इट्स ऑल्सो डोनेट वन लोन पेयर, 1, 2, 3, 4, 5। सो इट इज, इसको हम ये क्या लिखते हैं, ये लिखते हैं ए डी टी ए। हाउ मेनी नेगेटिव चार्ज, 1, 2, 3, तो 3 नेगेटिव। तो दिस इज द फॉर्मूला इज देयर। नेक्स्ट और लास्ट इज हेक्साडेंटेट। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट और ओनली वन एग्जाम्पल इज देयर, दैट इज ई डी टी ए। इसका ओनली वन एग्जाम्पल इज देयर, ई डी टी ए, इथाइलिन डाइअमीन टेट्रा एसीटेट। ओके, ई डी टी ए हेक्साडेंटेट, हेक्साडेंटेट यानी कि विच हैव सिक्स डोनर एटम, विच हैव सिक्स डोनर एटम और विच डोनेट हाउ मेनी लोन पेयर, टोटल 6 लोन पेयर। विच डोनेट 6 लोन पेयर फॉर्म्स 6 कोऑर्डिनेट बॉन्ड। कितने बॉन्ड बनाएंगे ये? 6 कोऑर्डिनेट बॉन्ड किसके साथ? विद सेंट्रल मेटल आयन। ओनली वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल ई डी टी ए। वट इज द नेम? ई, ई मीन्स इथाइलीन, डी मीन्स डाइअमीन, टी का मतलब होता है टेट्रा, ए का मतलब एसीटेट। ओके, और सिंपली इथाइलीन डाइअमीन टेट्रा टेट्रा एसिटिक एसिड और टेट्रा एसीटेटो, टी ए टी ओ, टेट्रा एसीटेटो। इफ नेगेटिव चार्ज आता है तो एसीटेटो वर्ड बन जाता है। तो इथाइलीन, इथाइलीन मैं बता चुका हूं, व्हाट इज द इथाइलीन? सी एस टू सी एस टू। डाइअमीन, डाइअमीन मीन्स 2NH2, डाई का मतलब 2NH2। टेट्रा, टेट्रा मीन्स 4, टेट्रा मीन्स 4। और एसीटेटो ग्रुप्स क्या होता है? व्हाट इज एसीटेटो? सी एस थ्री सी ओ ओ नेगेटिव इज देयर, इट इज नोन एज एसीटेटो। तो टेट्रा है तो दोनों हाइड्रोजन, दीज टू हाइड्रोजन जो है आर रिप्लेस्ड बाय टू दिस ग्रुप। तो क्या बन जाएगा हमारा? सी एस टू सी ओ ओ नेगेटिव, सी एस टू सी ओ ओ नेगेटिव। वैसे ये दोनों आपके रिप्लेस हो जाएंगे। नेक्स्ट इट व्हाट विल बी फॉर्म? सी एस थ्री सी ओ ओ नेगेटिव एंड सी एस टू सी ओ ओ नेगेटिव इज देयर। तो इट्स डोनेट वन लोन पेयर, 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 दिस वन वन एंड इट्स ऑल्सो वन। तो टोटल 1, 2, 3, 4, 5 एंड 6। हाउ वी कैन राइट ई डी टी ए? वट इज, कितना टोटल नेगेटिव चार्ज कितना? 1, 2, 3, 4 इज देयर, तो 4 नेगेटिव। तो इथाइलीन डाइमीन टेट्रा एसीटेटो, सो इट इज हेक्साडेंटेड।